अरे अरे ड्राइवर, तुम यहाँ क्यों बैठे हो? क्या हो गया? और आपके मिनी ट्रैक्टर्स कहाँ चले गए ड्राइवर? चलो ड्राइवर, आप हमें बताओ क्या हुआ यहाँ? हम आपको क्या बताएं, यहाँ एक चोर आ गया और वो हमारे मिनी ट्रैक्टर्स को तोड़कर ले गया। हमारी ट्रॉली को यहाँ छोड़ दिया और हमारे मिनी ट्रैक्टर्स को ले गया। अच्छा, देखो देखो बच्चों, हमारे ड्राइवर्स के मिनी ट्रैक्टर्स को चोरों ने कैसे तोड़ दिया। देखो बच्चों, मिनी ट्रैक्टर्स के टायर तो यहीं पड़े हैं और ये देखो बच्चों, ट्रॉली भी यही है। चलो बच्चों, हम अपने ट्रक गाड़ी को लेकर चलते हैं और मिनी ट्रैक्टर्स को ढूंढ के लेके आते हैं। चलो चलो हलक, आप हमारे साथ चलो, हम आपके मिनी ट्रैक्टर्स को ढूंढ लेंगे। यहाँ बैठो हलक। चलो चलो, हम थनोस ड्राइवर को भी बिठा लेते हैं। आओ थनोस, आप हमारे ट्रक गाड़ी में बैठ जाओ। चलो चलो चलो, हम स्पाइडरमैन को भी बिठा लेते हैं। चलो स्पाइडरमैन, आप भी हमारी ट्रक गाड़ी में बैठ जाओ, उसको ढूंढ निकालेंगे। चलो चलो ड्राइवर, चलो ट्रक गाड़ी, जल्दी से चलो, हमें हमारे मिनी ट्रैक्टर्स को ढूंढना है। चलो आ जाओ ड्राइवर, जल्दी आ जाओ, आ जाओ आ जाओ। अरे अरे रुको रुको ट्रक गाड़ी रुको, ये देखो बच्चों, यहाँ तो कितने सुंदर सुंदर टायर पड़े हुए हैं। देखो देखो बच्चों, बच्चों ये किस गाड़ी के टायर हो सकते हैं? चलो देखते हैं, बाहर निकालते हैं इन्हें। अरे बच्चों ये देखो, ये तो बहुत ही सुंदर टायर हैं। चलो हम इसको यहाँ रख देते हैं। चलो बच्चों देखते हैं ये टायर किस गाड़ी का है। अरे बच्चों, ये किस गाड़ी के टायर हो सकते हैं? जो इधर देखो, यहाँ तो कोई गाड़ी खड्डे में गिरी हुई है। देखो देखो बच्चों, यहाँ तो दो दो गाड़ियाँ खड्डे के अंदर गिरी हुई है बच्चों। चलो हम इनको बाहर निकालते हैं। अरे बच्चों ये देखो, ये तो फोर्ड ट्रैक्टर है। अरे बच्चों ये देखो, फोर्ड ट्रैक्टर के तो पीछे वाले टायर ही नहीं हैं। लगता है ये टायर इसी ट्रैक्टर के हैं। चलो बच्चों, हम इस ट्रैक्टर गाड़ी को बाहर निकालते हैं। अरे बच्चों ये देखो, ये तो एचएमटी ट्रैक्टर है। बच्चों ये दोनों टायर इन्हीं ट्रैक्टर गाड़ियों के हैं। चलो चलो, हम इनमें अटैच कर देते हैं। चलो चलो बच्चों, हम जल्दी जल्दी इन ट्रैक्टर गाड़ियों में टायरों की फिटिंग कर देते हैं। चलो ये देखो बच्चों, हमने दोनों ट्रैक्टर गाड़ी में टायरों की फिटिंग कर दी। चलो बच्चों, हम इनको सीधा कर देते हैं। ये देखो, चलो चलो, ये देखो बच्चों, हमने दोनों ट्रैक्टर गाड़ियों के टायरों को फिट कर दिया और इनको सीधा कर दिया। चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। तो ट्रक गाड़ी, अब हम आगे चलते हैं। चलो तो ट्रक गाड़ी, अरे आ जाओ। अरे अरे रुको रुको ट्रक गाड़ी रुको, ये देखो बच्चों, बच्चों ये देखो, यहाँ तो ट्रैक्टर गाड़ियाँ उल्टी पड़ी हुई है। देखो देखो बच्चों, अरे बच्चों ये देखो, चोरों ने ट्रैक्टर गाड़ियों को यहाँ छिपा रखा है। देखो देखो बच्चों, चलो बच्चों, हम इन ट्रैक्टर गाड़ियों को बाहर निकालते हैं। अरे अरे बच्चों देखो देखो, कितने बदमाश चोर हैं। हमारी ट्रैक्टर गाड़ियों को उन्होंने यहाँ छिपा दिया। चलो बच्चों, हम इस ट्रैक्टर गाड़ी को बाहर निकालते हैं, मिट्टी को साइड में करते हैं बच्चों। अरे अरे बच्चों देखो देखो, अरे बच्चों ये देखो, ये तो हमारा एचएमटी ट्रैक्टर है। देखो देखो बच्चों, चोरों ने हमारे ट्रैक्टर को यहाँ छिपा रखा था। चलो बच्चों, हम उस ट्रैक्टर को बाहर निकालते हैं, मिट्टी को साइड में करते हैं। अरे अरे बच्चों ये देखो, ये तो हमारा जोंडिया ट्रैक्टर है। देखो देखो हलक ड्राइवर, आपके मिनी ट्रैक्टर तो हमें मिल गए। चलो बच्चों, हम स्वराज ट्रैक्टर को भी बाहर निकाल लेते हैं। चलो, अरे देखो बच्चों, चोरों ने इनको तोड़कर मिट्टी में दबा दिया था। अरे बच्चों ये देखो, हमारे तीनों मिनी ट्रैक्टर तो हमें मिल गए।
देखो देखो बच्चों, ये देखो। अरे हलक ड्राइवर, देखो देखो, हमने तुम्हारे तीनों मिनी ट्रैक्टर्स को ढूंढ लिया। देखो देखो ड्राइवर। चलो बच्चों, अब हम तीनों मिनी ट्रैक्टर्स को अपने साथ लेके चलते हैं उन ट्रॉली और टायर के पास। चलो। ये देखो बच्चों, हम तीनों मिनी ट्रैक्टर्स और ट्रक गाड़ी को ले आए। ये देखो, हम अपने ट्रॉलियों के पास पहुंच गए। चलो चलो बच्चों, हम इन ट्रैक्टर गाड़ियों में टायरों को फिट कर देते हैं। चलो, ये हमारे HMT ट्रैक्टर के टायर हैं। ये देखो। चलो चलो बच्चों, और ये टायर हमारे जॉन डियर ट्रैक्टर के हैं। ये देखो बच्चों, और ये टायर हमारे स्वराज ट्रैक्टर के हैं। चलो बच्चों, हम इनमें फिटिंग कर देते हैं। चलो, 1 2 3। ये देखो बच्चों, हमने तीनों मिनी ट्रैक्टर्स में टायरों को फिट कर दिया। चलो चलो बच्चों, अब ट्रॉली को फिट कर देते हैं। ये हमारे HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली है बच्चों। चलो, हम इसमें अटैच कर देते हैं। ये देखो, और ये हमारे जॉन डियर ट्रैक्टर की ट्रॉली है बच्चों। चलो, हम इसमें भी अटैच कर देते हैं। ये हमारे स्वराज ट्रैक्टर की ट्रॉली है। चलो, इसमें को भी हम अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने हमारे तीनों मिनी ट्रैक्टर्स को तो रेडी कर दिया। चलो ड्राइवर, अपनी अपनी ट्रैक्टर गाड़ी को लेकर अब तुम जा सकते हो। ये देखो बच्चों, ये स्नोस ड्राइवर है। ये देखो। चलो स्नोस ड्राइवर, अपने ट्रैक्टर गाड़ी को संभालो। और ये हमारा स्पाइडरमैन ड्राइवर है। ये देखो बच्चों। चलो हलक ड्राइवर, हमने आपके तीनों मिनी ट्रैक्टर्स को ढूंढ दिया। चलो बच्चों, बाय। वीडियो को लाइक कर देना बच्चों।